गुड इवनिंग, दिस इज द लास्ट क्लास ऑफ मैट्रिसेस सीरीज एंड विद द हेल्प ऑफ दिस क्लास यू विल बी एबल टू कंप्लीट ऑल द क्वेश्चंस ऑफ एक्सरसाइज 4B. सो इन दिस क्लास मेनली वी विल डिस्कस ऑल द कॉन्सेप्ट्स रिक्वायर्ड टू सॉल्व द क्वेश्चंस एंड miscellaneous concepts required to solve other questions that is important exam point of view. So first let us discuss a concept that is inverse of a matrix. So first of all, what is inverse of a matrix? Please write down inverse of a matrix. If A and B are square matrix, remember square matrix, only square matrix you can calculate the inverse. If A and B are square matrix and is of same order and AB is equal to BA is equal to I, where A, B and I are of same order, then B is called inverse of A, or A to the power minus 1. B can be represented as A power minus 1 or A inverse, and A is called inverse of B or B to the power minus 1. Okay, again repeating, if A and B are square matrix and is of same order, and this is the very important point, AB equal to BA is equal to I. I means identity matrix or unit matrix of the same order, where A, B and I are of the same order. Then B is called inverse of A, and B is represented by A power minus 1 or A inverse, and A is called inverse of B or B to the power minus 1. So square matrix, if inverts exist, that is an invertible matrix. Matrix, if inverse exist, it is called invertible matrix. Then some theories or theorem related to inverse matrix. Inverse of a square matrix, if exist, is unique. That means if there is a square matrix, if it is invertible, then its inverse is unique. Means no other inverse matrix exists. There is one and only one inverse matrix. Then next, if A and B are invertible matrices of the same order, then AB whole to the whole inverse is equal to, remember here, B inverse into A inverse. Not A inverse into B inverse, it is B inverse into A inverse. This is also a very, very important theory. Okay, now let us move to questions. We will discuss all the questions from question number 6 onwards. Okay, now let us discuss question number 6 and question number 7. Question number 6 concludes. Prove that unit matrix is its own inverse. Is the converse is true? Acha, ee paatha ko ame pore asba. Prathome ee paatha ko asba. Dekho, inverse mane kon? AB is equal to BA is equal to I jodi hobo. Tahale ame koiba A is the inverse of B and B is the inverse of A. दीटा जदि स्क्वायर मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करले गोटे आइडेंटिटी मैट्रिक्स आसुची ताले हमें कहबा दे आर इनवर्स ऑफ ईच अदर. त देखो हमें जानी छे i into i = i, i² = i. सो हमें कहि परबा जे एवरी आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑफ द सेम ऑर्डर इज इट्स ओन इनवर्स. जेतोले आमे मल्टीप्लाई कले
identity matrix, avote identity matrix asuchu. So clear? Now question number 7 means jo converse. What do you mean by converse? Converse means jo statement hai dala tar reverse. So that true na false. So it is false. देखो नेक्स्ट क्वेश्चन रही सेटा प्रूव हो जाए छी. सी ए स्टेटमेंट रा में जदी कन्वर्स माने ए स्टेटमेंट है कौन कहला यूनिट मैट्रिक्स इज इट्स ओन इनवर्स आर जदी कन्वर्स और जदी आर स्टेटमेंट रो रिवर्स टाइम में नबा कहले ऑल मैट्रिसेस हुज इनवर्स इज इटसेल्फ जो मैट्रिक्स रो इनवर्स से नीचे आर यूनिट मैट्रिक्स ए स्टेटमेंट रो उल्टा डाउ छे एंड इट इज नॉट ट्रू काई की केवल यूनिट मैट्रिक्स रो इनवर्स यूनिट मैट्रिक्स हबो सेटा तो ट्रू किंतु जो भी मैट्रिक्स से जदी निजर इनवर्स हेतिबो गारंटी नै जे सेटा यूनिट मैट्रिक्स ही हो. ओके देखो ए केस रे देखो ए इज इक्वल टू के दला भरे नीचे टा ए स्क्वायर बाहर करिवो एडी ए स्क्वायर बाहर करले आई आसुची तब जदि ए स्क्वायर बाहर करिवो आई आसु तले दिस इज नॉट ए यूनिट मैट्रिक्स एटा यूनिट मैट्रिक्स नो बट स्टिल ये आर कोनो दिस मैट्रिक्स इज इनवर्स ऑफ इटसेल्फ आर ओ ए रो इनवर्स होची ए बट स्टिल इट इज नॉट ए यूनिट मैट्रिक्स. इज इट क्लियर? नेक्स्ट जीवा नेक्स्ट आसीबा हमें क्वेश्चन नंबर 9. क्वेश्चन नंबर 9 इन क्वेश्चन नंबर 9 एक्सप्रेस एज सम ऑफ सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स. तो गुडे क्वेश्चन अछि ता भीतर गुटे क्वेश्चन I'm going to solve one question and remaining question you are going to solve. So first and most important thing is that every square matrix can be expressed as sum of every square matrix can be expressed as sum of its symmetric and skew symmetric matrix. So already I have discussed concha A is equal to half of A plus A transpose. This is symmetric, and half of A minus A transpose, that is your skew symmetric. Okay. Now what is A? So first let us calculate the transpose of it. A is the eight other achieve. A is equal to 4 minus 3 1 2. R O transpose. A transpose A dash is equal to what? Eta hoche row ta column hejibo 4 minus 3 hejibo eta row ta column hejibo 1 2 hegala. So edi ta ko half addition kariba 4 plus 4 8 4 plus 4 8 minus 3 plus 1 minus 3 plus 1 minus 2 1 plus minus 3 minus 2 2 plus 2 4 plus half of A minus 8 is 4 minus 4 0 minus 3 minus 1 minus 4 1 minus 3 1 minus of minus 3 is 4 is 1 plus 3 4 then 2 minus 2 is 0. So it here amara sigla half kali kata sigla 4 4 minus 1 minus 1 2 then एटा कितना आसीला 0 minus 2 2 0
ना ये टाइप ऐड कर लेके क्या चला हमारा 4 माइनस 3 1 2 4 माइनस 3 1 2 ओरिजिनल आसी सो एटा मो 2 बाय 2 मैट्रिक्स नली सेम थे और जहां भी अच्छी तो वर्कआउट करो प्रैक्टिस इज हाईली एसेंशियल भावना ये सब जगह इजी प्रैक्टिस इज एसेंशियल जितने प्रैक्टिस करिवो सेते स्किल इंप्रूव होबो सेते एक्यूरेसी रहबो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 इजी डेटा आइडेंटिटी मैट्रिक्स देछि तार इनवर्स बाहर करियो कोइ छि सो एवरी आइडेंटिटी मैट्रिक्स इज इनवर्स ऑफ इटसेल्फ से निजे ही तार इनवर्स होबो देन क्वेश्चन नंबर 11 एंड 12 इट इज ऑल अबाउट कैलकुलेटिंग द इनवर्स बाय एलिमेंट्री रो और कॉलम मेथड आमे वर्तमान सिखिबा गोटे मैट्रिक्स जदि देछि इनवर्टेबल मैट्रिक्स गोटे देछि मैट्रिक्स जारे इनवर्स बाहर करियो हो ताको को आबो इनवर्टेबल मैट्रिक्स सपोज गोटे इनवर्टेबल मैट्रिक्स देछि तार इनवर्स आमे केमति बाहर करियो नेक्स्ट आमे टोटल ट्रिक देखिबा केमति आमे इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स बाहर करियो के नेक्स्ट टाइम आसीबा एलिमेंट्री ऑपरेशंस ऑन मैट्रिसेस वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट टू कैलकुलेट द इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स ओके आमे एलिमेंट्री ऑपरेशंस द्वारा गोटे मैट्रिक्स रो इनवर्स केमती बाहर करिबा से देखियो ओके फर्स्ट ऑफ ऑल एलिमेंट्री ऑपरेशन ऑन मैट्रिसेस ओके राइट डाउन लिखी दियो टू मैट्रिसेस ए एंड बी आर सेड टू बी इक्विवेलेंट इफ वन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द अदर बाय मेकिंग वन और मोर एलिमेंट्री ऑपरेशन we can write a equal to b jodi gote matrix upare kichita elementary operation karikri jodi gote matrix upare kichita elementary operation karikri tame agote matrix anilo tahale se dita matrix kon hobo equal hobo bartan dekhiwa elementary operation kon what exactly is elementary operation dekho elementary operation तमरो रो रे ही परिबो कॉलम रे ही परि रो रे इधर रो रे ही परि नले कॉलम रे भी ही परि सो एलिमेंट्री ऑपरेशन इन रोस हमें देखियो कौन-कौन एलिमेंट्री ऑपरेशन अछि इंटरचेंज ऑफ एनी टू रोस जदी तमे दीटा रो को इंटरचेंज कर देलो ताहले मैट्रिक्स रो वैल्यू किछि चेंज होबोनी फॉर एग्जांपल सपोज देखो गोटे मैट्रिक्स अछि ए बी सी ए बी सपोज ए बी सी डी ई एफ एक्स वाई जेड सपोज हमें आर1 आउ आर3 ताकु इंटरचेंज कर ले बी आर सपोज एटा एम रिप्रेजेंट करा हुए आर1 इंटरचेंज आर3 रो 1 रो 3 चेंज कर दे कोन हेला एक्स वाई जेड डी ई एफ ए बी सी एदि इक्वल हेला रो जदी तमे चेंज करबो इंटरचेंज ऑफ रो गुटे एलिमेंट्री ऑपरेशन जा द्वारा की मैट्रिक्स रो वैल्यू चेंज हुए नाही देन सेकंड मल्टीप्लिकेशन ऑफ एलिमेंट्स ऑफ ए रो बाय ए नॉन जीरो नंबर गोटे रो रो जदी सपोज ए रो टाको हमें r1 टाको r1 into 3 कर दिले 3 रे मल्टीप्लाई कर ताले मते आर वैल्यू रे चेंज होबो नी एटा इक्वल ही हो 3 x 3 y 3 z d e f a b c गोटे रो को जदी तमे मल्टीप्लाई करबो विथ ए नॉन जीरो ऑल द एलिमेंट्स मन रख सब जा एलिमेंट को गोटे नॉन जीरो नंबर रे तमे जदी मल्टीप्लाई करबो ताहाले मैट्रिक्स रो वैल्यू चेंज होबोनी देन थर्ड मल्टीप्लिकेशन ऑफ
each element of a row with a non-zero number and adding or subtracting it from the corresponding element of another row. For example, mu debi suppose mu r1 re gote elementary operation kore utaunchi, that is r1 plus 2 r2. R1 re operation kore utaunchi, r1 plus 2 r2 kale value change hoboni. So e jo sob elementary operations achi, a elementary operation ame perfectly kariba gote matrix ro inverse bahar kariba pai. A gote jinsa mon rakha जेमति आमे रो रे ऑपरेशंस करि पाउछे एलिमेंट्री ऑपरेशन करि पाउछे ए तीनटा जिंस आमे करि पारले कोन तीनटा जिंस गोटे रो को आ गोटे रो तमे इंटरचेंज करि परिवो सेकंड जिंस कोन गोटे कांस्टेंट तमे मल्टीप्लाई करि परिवो विथ ऑल द एलिमेंट्स नॉन जीरो आ गोटे कोन करि परिवो गोटे रो को गोटे कांस्टेंट रे मल्टीप्लाई करि गिरी आ गोटे रो रे एडिशन किबा सबट्रैक्शन करि परिवो ए तीनटा ऑपरेशन तमे रो रे भी करि परिवो आउ कॉलम रे भी करि परिवो वर्तमान आरो परफेक्ट इंप्लीमेंटेशन आमे करिवा आरो परफेक्ट इंप्लीमेंटेशन आमे करिवा टू कैलकुलेट द इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स. नेक्स्ट सेक्शन को आमे जीवा. ओके वर्तमान आमे आसीबा सबटु इंपोर्टेंट पार्ट मैट्रिक्स रो सबटु इंपोर्टेंट पार्ट हाउ टू कैलकुलेट द इनवर्स ऑफ ए matrix by applying elementary transformation method, by applying elementary operation how to calculate the inverse of a matrix which is invertible. Okay, now acha dekho mu prathame symbolically aku kemti lekha hoye kouchi tapar mu detail jibi gote ame 2 by 2 matrix ku kemti convert kariba तरफ इनवर्स केमती बाहर करिवा आ गोटे 3 बाय 3 मैट्रिक्स रो आमे इनवर्स केमती बाहर करिवा. सो प्रथमे आमे देखिवा 2 बाय 2 मैट्रिक्स रो इनवर्स केमती बाहर करिवा ता पूर्वर बेसिक जिंसटा कहू छी. देखो जे कोनोसी मैट्रिक्स सपोज द मैट्रिक्स इज ए इट कैन बी रिप्रेजेंटेड आई इनटू ए और आइडेंटिटी यूनिट मैट्रिक्स और आइडेंटिटी मैट्रिक्स इनटू मैट्रिक्स ए आमे एमती लिख पाइबा. एमती लिखिवा पोर आमे कोन करिवा अप्लाई एलिमेंट्री ऑपरेशन. देखो एलिमेंट्री ऑपरेशन ऑलरेडी मु कहि छी तीन प्रकार एलिमेंट्री ऑपरेशन से प्रकार एलिमेंट्री ऑपरेशन करले वैल्यू किछ चेंज होबनि मैट्रिक्स. सो हमें एलएचएस रे भी अप्लाई करियो एलिमेंट्री ऑपरेशन आरएचएस रे भी अप्लाई करियो. अप्लाई करी कोन करियो कोठी हम अप्लाई करियो. देखो एलएचएस रे हमें ए ऊपर एलिमेंट्री ऑपरेशन अप्लाई करबा और आरएचएस रे हमें आई ऊपर करबा. आई ऊपर करले वैल्यू चेंज होबनि दिपड़ एलएचएस रे जा करियो आरएचएस रे शेयर करबा एटा इठी हमें ए ऊपर किछ भी करबा. ताहले ये अप्लाई करी करी हमें ताकू ट्रांसफॉर्म करियो को ए ताकू ट्रांसफॉर्म करियो चेष्टा करियो आई को आउ किछ करिया दरकार नै जहां भी एपटे हमें कले सेटा आरएचएस रे का ऊपर अप्लाई करियो आई ऊपर अप्लाई करला. सो आई ता ट्रांसफॉर्म हेई करी बी हेज. सो जतले एलिमेंट्री ऑपरेशन में अप्लाई कर दो बहुत एलएचएस एंड आरएचएस रे फाइनल स्टेप रे हमरा आसी जीवो i is equal to कहीं a टा को हम चेष्टा करियो i करियो को एटा चेष्टा करू करू सेपट जहां भी ऑपरेशन होबो आसी जो हमरा i is equal to ba. सो एठी ab is equal to ba is equal to i हेगला. सो एठी हम कहि परिबा a इनवर्स a रो इनवर्स होचे b कहीं के आपको ab और ba is equal to कोन हेला हमरा i हेगला. सो गोटे एग्जांपल लेले परफेक्टली बुझा पड़ी. सो प्रथमे हमें देखिवा 2 बाय 2 मैट्रिक्स. वर्तमान हमें देखिवा हाउ टू कन्वर्ट ए 2 बाय 2 मैट्रिक्स इनटू एन आइडेंटिटी मैट्रिक्स और हमें कोई परिवा हाउ टू कैलकुलेट द इनवर्स ऑफ ए 2 बाय 2 मैट्रिक्स. सो एमती भी कोई परिवा how to calculate the inverse of a 2 by 2 matrix by applying elementary operations. So prathame suppose amaro achi a b c d achi
आपको हमें ट्रांसफॉर्म करिवाक पडियो काउ ट्रांसफॉर्म केमती को कोन कर दबो पडियो आपको हम करिवाक पडियो 1001 काई एटा हला आइडेंटिटी मैट्रिक्स सो एटा ए जो ट्रांसफॉर्मेशन से हमें करिवा केतरा स्टेप रे हो देखो प्रथमे आपको 1 करियो चेष्टा करियो एटा को 1 करियो चेष्टा करियो एटा होस तमरो स्टेप 1 तापरे आपको 0 करियो चेष्टा करियो को 0 करियो चेष्टा करियो एटा होची तमरो स्टेप 2 तापरे आपको 1 करियो चेष्टा करियो एटा होची तमरो स्टेप 3 तापरे आपको 0 करियो चेष्टा करियो एटा होबो तमरो स्टेप 4 सो एउटा करियो बोले खाली कहिवाटा इंपोर्टेंट नै आपको एग्जांपल देखिबा पडिबो प्लस पिला माने तमे जत्ते आरो अधिक प्रैक्टिस करिवो सेते तमो स्किल बढे सो प्रथमे कहिवाटा सहज किंतु प्रैक्टिस करले ही परफेक्शन आसी सो प्रथमे हमें देखिबा 11 रो 1 सो मैट्रिक्स ता कोन दला 1 2 3 5 आरो हमें कोन बाहर करिया होछ आरो इनवर्स बाहर करिया होछ बाय एलिमेंटरी ऑपरेशंस ताहले देखो प्रथमे कोन लिखाबो ए इज इक्वल टू आई इनटू ए एटा ए एटा आई एटा ए लिखा है तापर हमें कोन करियो करियो फर्स्ट स्टेप रे कोन करियो फर्स्ट स्टेप रे आपको 1 करियो चेष्टा करियो देखो 1 करियो चेष्टा करियो दरकार नहीं ऑलरेडी 1 अछि सेकंड स्टेप रे कोन करियो सेकंड स्टेप रे हमें आपको आपको 0 करियो चेष्टा करियो 0 केमते हबो 0 हबो आपको 3 रे मल्टीप्लाई करी माइनस कर दियो 0 हो जइबो एटा 3 अब एटा केते हिजबो 6 3 6 से जीवो आप माइनस कर दे 0 हिजबो कोडाई गोटे को देखियो सब जगह गोटे थर कर पेलियो ने गोटे गोटे करिया ताले मते ऑपरेशन करियो प पडियो सेकंड रो रे r2 - 3r1 r2 - 3r1 करियो पडियो ताले r2 - 3r1 कले कोन होबो एटा हिजबो 3 आउ 6 ताले 3 - 3 3 - 3 एटा 0 होला एटा कोन होबो एटा कोन होबो 5 - 6 - 1 हे ताले एपटे जहां मु ऑपरेशन करली एपटे मते शेयर करियो पडिबो ताले एटा 0 - 3 0 - 3 - 3 एटा 0 एटा होची 1 - 3 * 0 0 એટલે 1 - 0 1 बने इनटू ए देखो आप ए मैट्रिक्स टा हम सब स्टेप पे लिखिया दरकार नहीं आपको ए बोली डिनोट कर दी काई एकी किछ तमरो ऑपरेशन हबन देन नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप रे हमें कोन करियो पड़िबो देखो एटा हमरो 1 आसी गला एटा 0 आसी गला नेक्स्ट स्टेप रे आपको 1 करियो पड़िबो आपको 1 करियो पड़िबो माने एलिमेंटरी ऑपरेशन रे तमे कोन कर परियो गोटे कांस्टेंट तमे मल्टीप्लाई कर परियो गोटे एनी नंबर नॉन जीरो नंबर तमे मल्टीप्लाई कर परियो सो सेकंड रो रे हमें गोटे ऑपरेशन करबा एलिमेंटरी ऑपरेशन आपको -1 रे मल्टीप्लाई कर दबा सो r2 -1 r2 कर दबा -1 r2 कर देले एटा 1 2 0 1 हेगा सो एठी तमे जदी -1 रे मल्टीप्लाई करबा एटा कोन हेजो -1 मल्टीप्लाई करले एटा 3 हबो एटा -1 रे मल्टीप्लाई करले -1 हबो into a then next देखो एटा 1 आसी गेला एटा 0 आसी गेला एटा 1 आसी गेला इठी हमहु 0 आनियार अछि 0 आनियार अछि कि कोन करियो r1 - 2r2 r1 रे हम ऑपरेशन करबा कोन करियो r1 - 2r2 कर दो ताले इठी 1 - 2 into 0 1 1 minus 2 2 minus 2 0 तापर सेकंड रोटा इज इट इज हो गेला 0 एंड 1 सो वर्तमान एठी हमरो सॉल्व एठी आसी गेला एटा ट्रांसफॉर्म हे गेला कोन हे गेला 1 0 0 1 को एटा ट्रांसफॉर्म हे गेला कोन हे गेला minus 5 2 3 minus 1 हे गेला त देखो a into this matrix is equal to आइडेंटिटी मैट्रिक्स ताले कोन आइला दिस मैट्रिक्स इज द इनवर्स ऑफ ए सो ए मैट्रिक्स रो ए जो मैट्रिक्स ए मैट्रिक्स रो इनवर्स हला दिस मैट्रिक्स ओके क्लियर आंसर बाहरला 2/2 रो करि परबो बाकी जहां भी क्वेश्चन अछि अप्लाई एलिमेंटरी
ऑपरेशन एंड कैलकुलेट द आंसर। वर्तमान आम जीवा गोटे 3x3 मैट्रिक्स को आम केमी एलिमेंट्री ऑपरेशन कर ट्रांसफॉर्म करें आस गोटे 3x3 मैट्रिक्स इनवर्स केमी बाहर कर ओके केयरफुल देख देखो 3x3 मैट्रिक्स गोटे रहा एटा सपोज गोटे 3x3 मैट्रिक्स आपको आम ट्रांसफर्म करार अच्छी ए फॉर्म रे ट्रांसफर्म करार अच्छी तो स्टेप गुड़ा केमती करियो सेटा होचे इंपोर्टेंट को स्टेप केमती करियो स्टेप 1 रे कोन करियो पड़िबो आपको मते 1 करियो पड़िबो एटा होची स्टेप 1 स्टेप 2 रे ए दीटा को 0 करियो पड़िबो एटा स्टेप 2 स्टेप 3 रे देखो पूरा कॉलम टा को करो गुटे कॉलम कर दलो तापरे नेक्स्ट स्टेप को आसो स्टेप 3 रे एटा 1 हो स्टेप 3 रे एटा 1 एटा को स्टेप 3 अच्छा स्टेप 4 रे ए दीटा 0 है 0 एंड 0 स्टेप 4 देन स्टेप 5 रे एटा 1 हो एटा होची स्टेप 5 स्टेप 6 रे एटा 0 गोटे परे गोटे ना स्टेप 6 रे धीरे 0 करियो चेष्टा करबो सो पाखा पाखी 6टा स्टेप रे आमे ट्रांसफॉर्म करि परिबा गोटे 3x3 मैट्रिक्स को गोटे आइडेंटिटी मैट्रिक्स सो वर्तमान गोटे आम एग्जांपल देखिबा जो एग्जांपल रे आम गोटे 3x3 मैट्रिक्स को आम तार इनवर्स बाहर करिबा सो एटा गोटे क्वेश्चन 12 रे गोटे क्वेश्चन अछि इट इज वन ऑफ द क्वेश्चन एटा एटा मैट्रिक्स रे लिखा आला सो दिस इज द मैट्रिक्स देन इट आइडेंटिटी मैट्रिक्स इनटू ए नाउ अप्लाइंग R1 इंटरचेंज टू R2 R1 R2 इंटरचेंज करिबा काई प्रथमे आमे हमको एटी 1 दरकार ए दिले जदे हम इंटरचेंज कर दबा एथे हमर 1 आसीबो सो एथे हम इंटरचेंज कर देले और सिमिलर ऑपरेशन एपटे करले इनटू ए देन सेकंड हम कोन दरकार एटी 0 दरकार सो 0 ऑलरेडी अछि थर्ड रे कोन दरकार एटी 0 दरकार सो एथे हम ऑपरेशन करिवा रो 3 माइनस 3 आर 1 कोले 0 पर आसे सो r3 इज इक्वल टू r3 माइनस 3 आर 1 कर देले एठी हमरा 0 आसीगला एठी 0 आसीला पर कोन एठी 1 दरकार एठी 1 ऑलरेडी अछि देन कोन दरकार एठी 0 दरकार एठी जति 0 दरकार एटा करिवा r3 टा हमें करि परिवा r3 + 5 r2 कोले हमरा एठी 0 आसीगला एठी 0 आसीला पर एठी 0 आनिवा एठी 0 केमते आनिवा r1 ऑपरेशन टा हो r1 - 2 r2 R1 माइनस 2 R2 कले हमरो इठी ऊपर 0 आसी गला देन देखो 81 आसला तापर 00 तापर 81 आसला तापर 00 तापर लास्ट कोन करिया रछ हमको 81 करिया 1 आनी रछ इठी कोन करिया हमें एलिमेंट्री ऑपरेशन कोन करिया डिवाइडेड बाय 2 कर देले एटा 1 हे जीवो सो डिवाइडेड बाय 2 कर देले एटा 1 हे गला देखो एपटे जा जा चेंज करछ हमें कोरिस्पोंडिंग चेंजेस सपोर्ट भी करछ सेमदी तो एटा 1 आसे गला देन नेक्स्ट कोन आनी अछि एटा को 0 करिया अछि आ को 0 करिया अछि बोल कहले r2 - 2 r3 कहले एटा 0 आसी गला एटा 0 आसला परे हम को दरकार एथि कोन दरकार एथि 0 दरकार एथि 0 दरकार माने r1 रो रे हम ऑपरेशन करिवा r1 + r3 कर देले एथि 0 आसी गला सो एपटे हमर आइडेंटिटी मैट्रिक्स आसीला अब एपटे हमें यूनिट मैट्रिक्स को नहीं कि चेंजेस कले लास्ट को इटा आसला हमें कोई परिवा दिस इज बी और दिस मैट्रिक्स इज इनवर्स ऑफ दिस मैट्रिक्स सो ए टाइप रो 3x3 मैट्रिक्स रे हमें कन्वर्ट कर परिवा और तार इनवर्स बाहर कर परिवा और एठी मोस्ट इंपोर्टेंट होची कैलकुलेशन तमे लेफ्ट साइड जहां ऑपरेशन करो राइट साइड रे
identity matrix re se same operation kale tamaro last ku jo asibo left side ta tamaro convert aijibo unit matrix right side ta tamaro asijibo taro inverse 12 number first question ta naba first question ta acha dekho aku ame convert koriyar achi dekho आकु आमे एटा एटा रे ट्रांसफॉर्म करिया होछ तले कोन करबा फर्स्ट ऑपरेशन हमर कोन आसीबो देखो फर्स्ट ऑपरेशन रे जो 2 2 2 अछि ए सब जगह मु 1 1 कर देबी 1 1 कर देले मते ठीक इजी होबो सब जगह 1 आसीबो तो मु फर्स्ट ऑपरेशन देखो नो डाउट मते आकु कोन करिया रछि आकु 1 करिया रछि आकु 1 करिया रछि ठीक अछि ताले मु आकु 2 रे सब जगह डिवाइड कर देले 1 ही जीवो 2 रे डिवाइड कला पर मु कोन करबी रो एक्सचेंज कर देबी थर्ड रो को एठी नै जीव एटा एठी गांदि तले एटा 100 हे गेला एटा 001 हे गेला तो मते एठी दीटा ऑपरेशन करियार अछि फर्स्ट रे मु एक्सचेंज कर देबी रो को फर्स्ट रो आउ थर्ड रो एक्सचेंज कर देबी सो फर्स्ट by applying r 1 change kar deli r 3 tale eta kon hai jibo eta hai jibo 200 200 020 then 002 tale eti kon change hobo 001 1 010 100 चेंज हेगला इनटू ए तापर कोन करिया बाय सब जगह 1 रे डिवाइड कर दवा बाय अप्लाइंग r1 को r1 बाय 3 करबा r2 को r1 बाय 2 r2 को r2 बाय 2 R3 को R3 by 3, so by multiplying R3 by 2, by multiplying a constant with any row is also an elementary operation. So इटा को मु 1 by 2 रे multiply कर लिया, आपको 1 by 2 रे multiply कर लिया, आपको 1 by 2 रे multiply कर लिया. So वर्तमान कौन है जीवो ये है गला 100, ये है गला 010 ये हैला 001 is equal to ये पटे कौन होगा 001 by 2 0 1 by 2 0 1 by 2 0 0 into a so वर्तमान हमें a into b is equal to i so वर्तमान हमें लेके परिवार a inverse is equal to 0 0 1 by 2 0 1 by 2 0 1 by 2 0 0 सो इठी मध्य हमें कोन कोले एलिमेंट्री ऑपरेशन अप्लाई करिकरी आकु कन्वर्ट कर रिमेनिंग क्वेश्चंस जहां भी भइले अछि क्वेश्चन नंबर 11 और 12 रो सब क्वेश्चन तमे करिवो चेष्टा करिवो बारंबार चेष्टा करिवो विभिन्न प्रकार एलिमेंट्री तमे हिट एंड ट्रायल एक्सपेरिमेंट जते करि परलो इठी ओके फाइनली तमरो इनवर्स ता आसवर अछि देन तमे जते एटा प्रैक्टिस करियो सेते स्किल बढिवो बहिर मध्ये अन्य अन्य एग्जांपल दैछि एग्जांपल देखो एग्जांपल देखिकिरे प्रैक्टिस करो सो मैट्रिसेस कंप्लीट नेक्स्ट वीडियो हमर आसीबो डिटरमिनेंट्स थैंक यू वेरी मच